वेलकम टू स्नेहा's कुकरी चैनल। आज हम बना रहे हैं विंटर स्पेशल 3 प्रकार के ड्रिंक्स। चलिए देखते हैं। पहले हम बना रहे हैं रसम। देख लेते हैं इंग्रेडिएंट्स। रसम बनाने के लिए हमें चाहिए 1 से 2 पके हुए टमाटर, 1 चम्मच दाल में हमें चाहिए तुअर दाल और चने की दाल। ड्राई मसालों में हमें चाहिए जीरा, 8 से 10 काली मिर्च और लौंग, ड्राई रेड चिली, यहाँ पे चिली फ्लेक्स में यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, और अदरक, थोड़ा सा हींग और लास्ट में स्वाद अनुसार सॉल्ट। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम पानी गर्म करने के लिए रख देंगे एक पॉट में। इस पानी को उबालने के बाद हम ये जो टमाटर है इसे इस बॉइलिंग वाटर में डाल देंगे। 10 मिनट के लिए हमें इसे बॉईल करना है। आप देख सकते हैं कि टमाटर की स्किन अच्छे से निकल गई है। अब स्टोव को करेंगे ऑफ। जब तक ये टमाटर ठंडा हो रहा है, उस बीच हम जो ड्राई दाल और मसाले हैं उसे रोस्ट करके ले लेते हैं। एक पैन में डाल देंगे 1 चम्मच मिक्स दाल, तुअर की दाल और चने की दाल, और इसमें हम डाल देंगे ये ड्राई मसाले, जिसमें है क्यूमिन के सीड्स, जीरा, 8 से 10 काली मिर्च और 2 से 3 लौंग। चलिए इसे अच्छे से ड्राई रोस्ट करके ले लेंगे। ये रसम जो है ये सर्दियों के दिनों में सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये दाल और ये सब मसाले रोस्ट हो चुके हैं। इसे हमें अब ग्राइंड करके लेना है पाउडर फॉर्म में। तो अब इसे हम ग्राइंड करके ले लेंगे। आप देख सकते हैं कि ये पाउडर फॉर्म में तैयार है। इसे अब हम एक बोल में निकाल लेंगे। अब ये जो टमाटर है वो ठंडा हो चुका है। इसकी स्किन जो है मैंने निकाल दी है। इसे अब मैश करके लेना है। आप चाहे तो स्पून से या फिर ब्लेंड भी कर सकते हैं। तो चलिए इसे मैश करते हैं। अब टमाटर मैश हो चुका है। अब हमें रसम के लिए एक पॉट में पानी लेना है। अब ये जो मैश किया हुआ टमाटर है इस पानी में हम ऐड करेंगे। मोस्टली रसम हम थोड़ा थीन पतला कंसिस्टेंसी में बनाते हैं, तो पानी की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए। अब टमाटर और पानी हमने मिक्स कर दिया है। अब सभी जो बाकी के बचे हुए इंग्रेडिएंट्स हैं हम इसमें डाल देंगे। तो चलिए पहले डाल देते हैं थोड़ा सा हींग, हींग डालने के बाद बाकी के इंग्रेडिएंट्स में हम डाल देंगे थोड़ा सा जिंजर, अदरक, चिली फ्लेक्स, ड्राई रेड चिली। इसे आप स्किप भी कर सकते हैं अगर आप तीखा नहीं पसंद करते। अब जो हमने पाउडर तैयार की दाल और मसालों से, इसमें डाल देंगे 1 चम्मच। अच्छे से करेंगे मिक्स।
और लास्ट में थोड़ा सा नमक। एक साथ मिलाएंगे। अब हमें इसे 5 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करके लेना है। अब ये तैयार है। इसे हम एक सर्विंग बोल में निकाल देंगे। ये पीने के लिए बिल्कुल भी रेडी है। अब इसमें मैंने एक तुलसी का पत्ता ऐड किया है और थोड़ा सा मैं बटर ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो बटर को स्किप कर सकते हैं और तुलसी की जगह आप पुदीना का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये रसम बिल्कुल भी तैयार है। इसे आप इस विंटर ज़रूर ट्राई कीजिए। अब दूसरी रेसिपी हम देखेंगे स्पाइस हर्बल ड्रिंक, जिसे हम काढ़ा भी बोल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए हमें चाहिए 3 से 4 तुलसी के पत्ते। इसके साथ साथ आप पुदीना का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तुलसी को मैंने अच्छे से वॉश करके लिया है। बाद में थोड़ा सा अदरक, अजवाइन आधा चम्मच, 2 काली मिर्च, 1 लौंग और लास्ट में हमें चाहिए फ्लैक्स सीड, जिसको हम अलसी के सीड्स भी बोलते हैं। तो ये हमें चाहिए 1 चम्मच अलसी के बीज। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एक पॉट में हम पानी लेंगे। ये अप्रॉक्सीमेटली 1.5 कप पानी मैंने लिया है। अब इसमें डाल देंगे अदरक और बाकी की बची हुई सामग्री हम इसमें डाल देंगे। ये काढ़ा कोल्ड कफ के लिए बहुत ही होम रेमेडी है, जिससे हम कोल्ड और कफ से बच सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे 1 चम्मच अलसी अलसी के सीड्स, फ्लैक्स सीड्स, तुलसी के पत्ते। तुलसी के साथ साथ आप पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। और लास्ट में अजवाइन और काली मिर्च और लौंग। काली मिर्च और लौंग को मैंने थोड़ा क्रश करके लिया है। तो काली मिर्च और लौंग इसमें डाल देंगे। अब ये जो 1.5 कप पानी है, इसे हमें अच्छे से उबालना है। उबालने के बाद 1.5 कप से ये 1 कप होना चाहिए। तो इतनी देर तक हमें पानी को उबालना है अच्छे से, ताकि सभी जो चीज़ें हमने इसमें डाल दी उसका अर्क उसमें निकल आएगा। चलिए इसे अच्छे से बॉईल करते हैं। ये काढ़ा एक होम रेमेडी है कोल्ड और कफ के लिए। ये काढ़ा अब रेडी है। इसे स्ट्रेन करके ले लेंगे।
तीसरी रेसिपी हम देखते हैं गोल्डन मिल्क, जिसे हम हल्दी का दूध भी बोलते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए 1 कप मिल्क, आधा चम्मच हल्दी की पाउडर, 1 चम्मच शुगर, थोड़े से नट्स, इलायची और अदरक। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये जो इलायची है इसे हम क्रश करके ले लेते हैं। तो इलायची और नट्स जो है अच्छे से बारीक हो चुके हैं। अब हम एक पॉट में दूध को गर्म करने के लिए रख देंगे। अब सभी चीज़ें इस दूध में हम मिला देंगे। पहले डाल देते हैं शुगर, 1 छोटा चम्मच शुगर। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको शुगर खाना पसंद नहीं है। लेकिन जो हल्दी होती है उसका एरोमा बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए मैंने शुगर ऐड कर दी है। अब हम डाल देते हैं आधा चम्मच हल्दी की पाउडर, इसे कर देंगे मिक्स। अब डाल देते हैं इलायची और क्रश किए हुए नट्स। आपके पसंद के कोई भी नट्स आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने बादाम लिया है, और इलायची की जगह आप जायफल, नटमेग भी ऐड कर सकते हैं। और लास्ट में हम डाल देंगे थोड़ा सा जिंजर, अदरक। अब इस दूध को हमें अच्छे से गरम करना है, ताकि जो हल्दी का अरोमा है, स्ट्रॉन्ग अरोमा, वो थोड़ा कम हो जाएगा। अब ये गोल्डन मिल्क बिल्कुल भी रेडी है। इसे हम एक ग्लास में निकाल देंगे। ये पीने के लिए भी बिल्कुल तैयार है। तो ये विंटर स्पेशल ड्रिंक इस सर्दियों में आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, सी यू सून। एंड मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। टेक केयर, बाय बाय।